यह सुंदर फूल हिबिस्कस म्यूटेबलिस हिबिस्कस म्यूटाबिलिस कहलाता है, जिसे सफेद कपास गुलाब भी कहा जाता है। इस फूल की खासियत है कि इसका रंग दिन के समय के अनुसार बदलता है और सुबह सफेद, दोपहर में हल्का गुलाबी और शाम तक गहरा गुलाबी हो जाता है। यह पौधा बगीचों की सजावट के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। मधुमक्खियों और तितलियों को आकर्षित करता है, जिससे बगीचा जीवंत लगता है। यह प्राकृतिक सुंदरता और पर्यावरण को आकर्षक बनाने में मदद करता है। इसके फूल औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं और कुछ जगह त्वचा उपचार में भी उपयोग किए जाते हैं।